अरे बाप रे, तो फट गया। अच्छा, इधर से निकालना था। I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy, and silently, it could build and build until you finally see, whoa. हेलो दोस्तों, टेजरॉक चैनल में स्वागत है आपका। आज मैं आपको कॉस्मिक बाइट वेंथ कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग बताने वाला हूं। बेसिकली ये ब्लू स्विच वाला कीबोर्ड है। इसके पहले मैंने रेड स्विच वाला बताया था, ये मैंने ब्लू स्विच वाला भी मंगाया है। ब्लू स्विच में हम लोग कोई भी की प्रेस करते हैं तो उसमें आवाज़ आता है, और रेड स्विच में आवाज़ नहीं आता है, ठीक है। और ये सब लेफ्ट साइड उसके फीचर्स दिए हैं। फुल साइज़ कीबोर्ड है, मतलब यहाँ पे नंबर भी आ जाएगा। फिर ऑल की एंटी घोस्टिंग है, ऑटोमेटिक स्वैपेबल स्विचेस है, मतलब हम लोग को की निकालना है वापस डालना है वो भी कर सकते हैं। मैकेनिकल कीज है, और MCU फ्रॉम ताइवान से लग रही है, ठीक है। तो फटाफट इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। और ये मैंने अमेज़ोन से मंगाया है, और ये अमेज़ोन का पार्सल ऐसे मुझे आया था। कुछ अमेज़ोन का कुछ ऐसा बॉक्स के अंदर नहीं आया था, ऐसे ही आया था ये। इसके अंदर बिल्स वगैरह होगा, ठीक है। अगर आपको ख़रीदना है तो इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे जाके आप बाई कर सकते हैं। चलो इसको फटाफट खोलते हैं। ये मैंने कटर भी नया लिया है कल। पहले मैं कैंची यूज़ करता था, अभी मैंने कटर यूज़ करूँगा। तो यहाँ पे ऐसा पैकिंग है। अभी कटर का ज़रूरत नहीं लग रहा है। अरे बाप रे, तो फट गया। अच्छा, इधर से निकालना था। अरे रे रे, ठीक है। सो ये रहा हम लोग का कीबोर्ड का अंदर का सब चीज़। ये है की पुलर, यहाँ से इससे हम लोग की निकाल सकते हैं। दो दिया है, एक स्टील का है और एक प्लास्टिक का है, ठीक है। इसको साइड में रखते हैं। और ये है एक्स्ट्रा स्विच दिया है। इन केस अगर फ्यूचर में अगर कोई स्विच ख़राब हो जाता है तो हम लोग इससे रिप्लेस कर सकते हैं, ये भी सही है। और ये है हम लोग का मेन चीज़, कीबोर्ड। ये मैनुअल है। मैनुअल खाली 2 पेज का ही है, कुछ ज़्यादा है नहीं, ठीक है। बॉक्स को साइड में रखते हैं। तो निकालते हैं। अच्छा, ये साइड में स्पंज दिया है ताकि प्रोटेक्ट हो सके इन केस अगर गिर जाता है तो बॉक्स वगैरह। सो ये रहा हम लोग का कॉस्मिक बाइट का कीबोर्ड, ब्लू स्विच। ये क्या है? कुछ नहीं। सो वाओ, मस्त है। ये वायर है, वायर देख लेते कितना है। वायर एक्चुअली ब्रेडेड के केबल नहीं है, नॉर्मल क्वालिटी का है, मतलब ठीक है, लेकिन अच्छा है। और ये सिल्वर कोडेड भी नहीं है, नॉर्मल है ये। और ये कितना है लंबा? आई थिंक 1.25 मीटर का लग रहा है, इनफ है। 1.25 समथिंग है अप्रोक्स, में बता रहा हूँ। मतलब मेरा हाथ ऐसा 2 साइड होता है ना, इतना, ठीक है। तो इसको फटाक से मैं कनेक्ट करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे पीछे है ना, इसका स्टैंड भी दिया है कि अगर आपको स्टैंड लगाना है तो स्टैंड लगा सकते हैं। फिर ऐसा करके टाइप कर सकते हैं। चलो मैं फट से अभी कीबोर्ड कनेक्ट करता हूँ। सो ये जस्ट USB में लैपटॉप में कनेक्ट कर लेता हूँ।
वैसे तो मैं डेस्कटॉप में कनेक्ट करने वाला हूँ यूज़ के लिए, बट आपको बताने के लिए लैपटॉप में क्विकली कनेक्ट करके देखते हैं कैसा इसका लाइटिंग वगैरह है। ये एक्चुअली ऊपर साइड आएगा, ऐसा डिज़ाइन है, और ये नीचे। सो मैंने कनेक्ट कर लिया और देख सकते हैं लाइटिंग एक्चुअली अभी मैं आफ्टरनून में चेक कर रहा हूँ तो लाइटिंग इतना दिखना नहीं रहेगा। मैं 1 मिनट लाइट ऑफ करके आता हूँ। सो मैंने लाइट ऑफ कर दिया है और विंडो भी मैंने क्लोज कर दिया है, बट स्टिल आफ्टरनून है, थोड़ा थोड़ा धूप तो रहेगा। और इसका मैं की प्रेसिंग का आपको आवाज़ सुना देता हूँ। अभी मैं पहले है ना फास्ट दबाऊंगा, अभी मैं स्लो टाइप करूँगा। इनकेस अगर कोई सो जाता है ऐसा कोई तो आराम से टाइप करते, आराम से हल्का सा। जो आवाज़ सुन रहे टक टक आवाज़ आता है, तो ऐसा है ये कीबोर्ड। और इसके लाइटिंग का भी मैं बता देता हूँ। ये गेमिंग मोड है, जो हम लोग गेम खेलते हैं ना, इधर से WASD। फिर ये देखते हैं, वाओ ये सही है। बट अंधेरा रहेगा तो फिर ये पॉसिबल नहीं है। मैं मोस्टली अंधेरे में ही रखता हूँ। ये सही है, ऐसा लग रहा है वो शादी का लाइट रहता है ना। फिर ये D, ये ऐसा वेव जाता है ना पानी का, ऐसे जा रहा है, दिख रहा है। सही है। सो इसके साथ एक की पुलर भी आया है। इनकेस अगर हम लोग को कोई स्विच निकालना है, रिपेयर करना है या साफ़ करना है तो यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ कर सकते हैं, ऐसा करना है, ये लॉक हो जाएगा और फिर इसको खींचना है, ऐसा है। ये देख सकते हैं, ब्लू स्विच है ऐसा, और फिर वापस इसको डाल सकते हैं। प्लस इसके साथ एक्स्ट्रा 2 स्विच भी आए हैं। इनकेस अगर कोई स्विच खराब हो जाता है तो हम लोग खुद ही डाल सकते हैं। अच्छा है ये।